Subscribe now Hello guys. and press the bell icon. Never miss an update. देख रहे हैं आप लोग, ये कंप्यूटर क्लास है, ठीक है। KYP नहीं है, ये कंप्यूटर क्लास प्राइवेट लिमिटेड है, सरकारी नहीं है। और यहाँ पे मजा कर रहा, हो गया है सबका बना, कोरोना हो गया है कंप्लीट। इसका नाम क्या हुआ? इसका नाम क्या हुआ? Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. पवन सिंह का भाई हुआ, छोटा भाई हुआ। इसको भाई समान ही क्या सुला देना चाहिए, ठीक है। और ये बोल रहा है कि माल आ रहा है, किधर कहाँ से आ रहा है? दिमाग खराब है, ब्लॉगर भाई है।